हमारे पास एक बेबी वार्मर आया था रिपेयरिंग के लिए, और इसमें क्या हो रहा था ना, कोई भी सेंसर वर्क नहीं कर रहा था, ना ही इस पर स्लाइड जल रहा था, ना ही कूलिंग कॉइल काम कर रहा था। तो देख सकते हैं, ये मैंने यहाँ से ओपन किया, ये लाइट आ गया इसमें, और यहाँ से मैंने बटन टिपा और ये सारा सेंसर में लाइट आ गया। और अभी जस्ट ये कूल काम करेगा अपना हीटिंग का और शट डाउन ले लेगा। ये देखिए, ये शट डाउन ले लिया। अब इसमें सेंसर्स लगाते हैं।